हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर न्यू वीडियो। जैसे कि दोस्तों आज के इस न्यू वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर दोस्तों आपके फ़ोन में व्हाट्सएप पर कोई भी मैसेज करता है तो वहां पर नोटिफिकेशन साउंड नहीं आता। मतलब कि दोस्तों आपको कोई भी व्हाट्सएप पर मैसेज करता है तो वहां पर आपको ओपन नोटिफिकेशन तो मिल जाता है, लेकिन उसका कोई आवाज़ नहीं आता है। तो कैसे दोस्तों उस आवाज़ को यहाँ पर ला सकते, ठीक कर सकते हैं? तो आज के इस वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप किए जो उसे देख लीजिएगा। गाइस क्या होता है कि आपके व्हाट्सएप में एक सेटिंग होता है जो आपके फ़ोन में वो ऑफ होता है, जिससे आपके फ़ोन में व्हाट्सएप पर कोई भी मैसेज करता है तो आपको उसका कोई भी आवाज़ सुनाई नहीं देता है, केवल उसका नोटिफिकेशन दिख जाता है। तो कैसे दोस्तों आपको आवाज़ को ठीक करना है, तो आज के इस वीडियो को लास्ट तक जरूर से देख लीजिएगा। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सिंपली आपको अपने फ़ोन में व्हाट्सएप ऐप को ओपन कर लेना है। जैसे ओपन करते हैं तो यहाँ पर ऊपर आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाता है राइट साइड में, तो इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद सेटिंग वाले बटन पर क्लिक कर लेंगे। एंड दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है नोटिफिकेशन का। नोटिफिकेशन वाले बटन पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत सारा नोटिफिकेशन यहाँ पर अनेबल होता है, बहुत सारा सेटिंग मिल जाता है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर ऊपर की तरफ आपका ये चीज़ आपको ऑफ देखने को मिल रहा होगा, तो आपको सबसे पहले इसे अनेबल कर लेना है। जिससे दोस्तों आपके फ़ोन में यहाँ पर कोई भी नोटिफिकेशन, मतलब कोई भी मैसेज करता है तो उसका नोटिफिकेशन का आवाज़ नहीं मिलता है। तो आप इसे अनेबल कर लेंगे। करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे आपको नोटिफिकेशन टोन मिलता है, इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको डिफ़ॉल्ट मिलता है, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे नोटिफिकेशन मिल जाता है। आप इनमें से किसी को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक चीज़ देखने को मिलेगा नन का, तो यहाँ पर आपके फ़ोन में हो सकता है नन पर सिलेक्ट हो, तो यहाँ से नन से हटाकर कोई भी एक नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लेना है। इस तरीके से करने के बाद यहाँ से बैक हो जाएंगे एंड दोस्तों बैक हो जाएंगे। और दोस्तों अगर आपके फ़ोन में फिर भी नोटिफिकेशन का साउंड नहीं आ रहा तो आपको अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेना है। सो गाइस सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर नोटिफिकेशन देखने को मिलता है, तो नोटिफिकेशन को यहाँ पर फुल कर लेना है। इस तरीके से दोस्तों आपके फ़ोन में व्हाट्सएप कर जो भी नोटिफिकेशन करेगा उसका आवाज़ मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।